हेलो स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू G3 ई लर्निंग क्लासेस ऑफ 11th एंड टुडे वी आर गोइंग टू डू आर फोर्थ चैप्टर ऑफ स्नैपशॉट्स एल्बर्ट आइंस्टाइन एट स्कूल रिटन बाय पैट्रिक प्रिंजल. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई टेल यू समथिंग अबाउट ऑथर एंड बिलीव मी इट्स अ प्रिटी गुड स्टोरी. Patrick Pringle was born in 1935 in Rochester, New York. Pringle grew up in Mendon, a rural town just south of his birthplace. He was educated in a one-room schoolhouse where one teacher handled the first through eight grades. In 1945, the schoolhouse closed. The Pringle was sent to a central school in Honeo Falls. This school, the author recalled in SAAS, had a library that fed my hunger for books. In 1968, Pringle published his first book, Dinosaurs and Their World, a basic treatment of selected dinosaurs, their evaluation and how learn about them. In 1970, Pringle became a freelance writer and during the remainder of the 1970s continued to publish well-received titles on nature and ecological subjects. So let's start our story. In what year, Einstein asked the history teacher, did the Persians defeat the French at Waterloo? So first of all, I want to tell you about the lesson. What should be the purpose of education? Information gathering or insight formation. Most of us waste years in learning facts by heart. We are rarely encouraged to go deep into the things, which is essential for insight formation. Education system at present curbs individual thinking if one questions its utility. One is castigated and punished. Albert Einstein, one of the greatest scientists in our times of a rebel, he was expelled from a German school because he had the nasty habit of putting uncomfortable questions to his teachers and of ignoring the learning of the things by heart. This account of Albert Einstein's school days is a commentary on the system of education prevailing in Germany at that time. It also makes us reflect on the kind of education which is bad and which is good. So let's start the story. And in first paragraph, the history teacher of Albert Einstein asked a question from Einstein, did the Persians defeat the French at Waterloo? And what Albert Einstein answered, I don't know, sir. Mujhe nahi pata. Why don't you know? You have been told it often enough. On this, history teacher replied, ki aapko kyun nahi maloom hai? Ye bahut baar bataya ja chuka hai. I must have forgotten. To Albert Einstein kya kehte hai? Ki main shayad bhool gaya hunga. Did you ever try to learn? Asked Mr. ब्रॉन. यहाँ पर ब्रॉन जो है वो टीचर का नेम है और वो बोलते हैं कि डिड यू एवर ट्राई टू लर्न, कि क्या तुमने कभी याद करने की कोशिश की है? नो सर, एल्बर्ट रिप्लाइड विद हिज यूजुअल अनथिंकिंग ऑनेस्टी. अब बिकॉज द आइंस्टाइन वॉज वेरी ऑनेस्ट और वो सोचते नहीं थे कि इससे जो है टीचर को बुरा लग सकता है, तो वो क्या रिप्लाई करते हैं, नो सर, मैंने कभी ट्राई नहीं किया इसे लर्न करने के लिए. Why not? क्यों नहीं? अभी जो टीचर है वो पूछ रहे हैं आपने इसे ट्राई क्यों नहीं किया लर्न करने. I can't see any point in learning dates. One can always look them up in a book.
अब क्या आंसर देते हैं अल्बर्ट आइंस्टाइन कि मुझे नहीं लगता कि डेट्स लर्न करने में कोई लॉजिक है या पॉइंट है। अगर किसी को डेट जाननी है तो वो जो है वो बुक के अंदर से भी देख सकता है, उसे लर्न करने की नीड नहीं है। मिस्टर ब्राउन वॉज स्पीचलेस फॉर अ फ्यू मोमेंट। अब टीचर जो है वो एक मोमेंट के लिए जो है वो स्पीचलेस हो जाते हैं, वो कुछ नहीं बोल पाते, वो कुछ आंसर नहीं कर पाते, क्योंकि समवेयर इट वॉज राइट। सो यू अमेज मी आइंस्टाइन, कि तुम मुझे हैरान कर देते हो। अमेज मीन्स हैरान कर देना। ही सेड एट लास्ट, डोंट यू रियलाइज दैट वन कैन ऑलवेज लुक मोस्ट थिंग्स अप इन बुक्स। और तुम्हें नहीं लगता कि बहुत सारी चीज़ें जो कोई भी बुक के अंदर देख सकते हैं, तो हमें पढ़ने की नीड क्या है। दैट applies to all the facts you can learn at school. Yes sir. Then I suppose you don't see any point in learning facts. तो वो कहते हैं कि कोई भी फैक्ट है वो तो हम बुक से देख सकते हैं, तो मुझे लगता है कि तुम्हें पॉइंट्स मीन्स फैक्ट को लर्न करने में तुम्हारा कोई इंटरेस्ट नहीं है। फ्रेंकली सर आई डोंट, सेड एल्बर्ट। और एल्बर्ट आइंस्टाइन क्या कहते हैं कि अगर मैं कहूँ तो सच में सर मुझे इंटरेस्ट नहीं है। देन यू डोंट बिलीव इन एजुकेशन एट ऑल। फिर तो तुम्हें एजुकेशन यानी कि पढ़ाई में भी बिलीव नहीं होगा, तुम पढ़ना ही नहीं चाहते होगे। ओ यस सर आई डू, आई डोंट थिंक लर्निंग फैक्ट इज एजुकेशन। अब अल्बर्ट आइंस्टाइन का क्या मानना था कि जो फैक्ट्स को लर्न करना एजुकेशन नहीं है। इन दैट केस द हिस्ट्री टीचर विद हैवी सरकाज्म, परहैप्स यू विल बी सो काइंड एज टू टेल द क्लास द आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ एजुकेशन। एल्बर्ट फ्लश्ड, फ्लश्ड मीन्स हियर बिकेम रेड विद शेम। अब उसको शर्म आती है, क्यों आती है, क्योंकि उसके हिस्ट्री टीचर क्या कहते हैं, सरकाज्म। सरकाज्म होता है व्हेन यू वांट टू से समथिंग नेगेटिव बट इन अ पॉजिटिव वे। सो परहैप्स यू विल बी सो काइंड, कि तुम्हारी दया होगी अगर तुम पूरी क्लास को ये बताओ द आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ एजुकेशन, कि आइंस्टाइन की थ्योरी क्या है एजुकेशन के लिए, कि आइंस्टाइन क्या सोचता है एजुकेशन के बारे में, कि द रियल एजुकेशन क्या है। आई थिंक इट्स नॉट फैक्ट दैट मैटर बट आइडियाज। अब ही सेड ऑन दिस व्हाट आइंस्टाइन रिप्लाई टू हिज टीचर, कि वो ये सोचता है कि फैक्ट्स मैटर नहीं करते जबकि आइडियाज़ मैटर करते हैं। आई डोंट सी द पॉइंट इन लर्निंग द डेट्स ऑफ बैटल्स और इवन विच ऑफ द आर्मीज किल्ड मोर मेन। और मुझे नहीं लगता कि इस बात को जानने में कोई पॉइंट है कि बैटल्स की यानी कि जो युद्ध हैं उनकी डेट क्या थी या क्या है, और कौन सी आर्मी ने कितने आदमियों को मारा, मीन्स किस युद्ध में कितने आदमी मारे गए। आई वुड बी मोर इंटरेस्टेड इन लर्निंग वाई दो सोल्जर्स वर ट्राइंग टू किल ईच अदर। और मेरा इंटरेस्ट इन सबसे ज़्यादा किस चीज़ में रहेगा कि वो जो सोल्जर्स एक दूसरे को मार रहे हैं वो क्यों मार रहे हैं। That's enough. Mr. Brown's eyes were cold and cruel. अब ये सुनकर उसके जो टीचर हैं उनको बहुत गुस्सा आ जाता है। We don't want a lecture from you, Einstein. कि हमें तुमसे कोई उपदेश नहीं चाहिए, कोई लेक्चर नहीं चाहिए। You will stay in for an extra period today. और अब इसको यहाँ पर पनिशमेंट दी जाती है अल्बर्ट आइंस्टाइन को। उसके टीचर बोलते हैं कि अब तुम जो है यहाँ पर एक्स्ट्रा पीरियड्स जो है यहाँ पर स्टे करोगे। ऑल दो आई डोंट इमेजिन इट विल डू यू मच गुड, आई वोंट डू द स्कूल एनी गुड इधर। यू आर अ डिसग्रेस, आई डोंट नो वाई यू कंटिन्यू टू कम। वो कहते हैं कि मुझे नहीं लगता या मैं इमेजिन नहीं करता इट विल डू यू मच गुड, कि ये पनिशमेंट तुम्हारे लिए ज़्यादा रहेगी। इट वोंट डू द स्कूल एनी गुड, और इससे स्कूल का भी कुछ भला नहीं होगा। तुम डिसग्रेस हो, मीन्स तुम्हें समझ में नहीं आएगा। आई डोंट नो वाई यू कंटिन्यू टू कम, मुझे समझ नहीं आता कि तुम स्कूल किस लिए आते हो, क्योंकि तुम लर्न नहीं करते हो, तुम फैक्ट्स नहीं देखते हो। इट्स नॉट माई विश सर, एल्बर्ट पॉइंटेड आउट। एल्बर्ट जो है वो पॉइंट आउट करता है, मीन्स वो रिप्लाई करता है अपने सर को कि सर मैं खुद भी जो है स्कूल नहीं आना चाहता, ये मेरी विश नहीं है। देन
You are a ungrateful boy and ought to be ashamed of yourself. I suggested you ask your father to take you away. वो कहता है कि तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं है, तुम अनग्रेटफुल बॉय हो और मैं ये सजेस्ट करूँगा कि तुम अपने फादर से कहो कि वो तुम्हें स्कूल से निकलवा लें. एल्बर्ट फेल्ट मिजरेबल व्हेन ही लेफ्ट स्कूल दैट आफ्टरनून, नॉट दैट इट हैड बीन अ बैड डे. अब यहाँ पर मिजरेबल मीन्स कि वो बहुत ही पिटिएबल फील कर रहा था, बहुत ही दुखी था जब वो स्कूल आफ्टरनून में मीन्स दोपहर में जब वो स्कूल से वापस आ रहा होता है. और ऐसा नहीं है कि ये आज का दिन बुरा था कि उसके उसको पनिशमेंट मिली थी या जो उसके टीचर थे वो उससे नाराज़ हो गए थे. मोस्ट डेज वर बैड नाउ एनी वे, और आजकल जितने भी दिन चल रहे थे उसके स्कूल में वो सब ख़राब थे. बट बिकॉज ही हैड टू गो बैक टू द हेटफुल प्लेस द नेक्स्ट मॉर्निंग, तो वो कहता है कि इसलिए नहीं कि वो दुखी था क्योंकि उसका बैड डे था, वो इसलिए भी दुखी था कि उसको जो है वो फिर से इस हेटफुल प्लेस पर यानी कि स्कूल में जो है नेक्स्ट मॉर्निंग फिर से आना पड़ेगा. ही ओनली विश्ड हिज फादर वुड टेक हिम अवे, और उसकी सिर्फ यही विश थी कि जो उसके फादर हैं उसको स्कूल से निकलवा लें. बट देर वॉज नो पॉइंट इन इवन आस्किंग, लेकिन अब ये विश ना हम सबकी होती है कि हम स्कूल नहीं जाना चाहते और क्यों पढ़ाई हमें करनी पड़ती है. बट देर वॉज नो पॉइंट इवन आस्किंग, अगर आप अपने पेरेंट्स से पूछें कि मुझे नहीं पढ़ना हमें स्कूल से निकलवा लो, वुड दे अग्री? नो. तो सेम यहाँ पर एल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ भी था कि उसको इसमें कोई पॉइंट नज़र नहीं आ रहा था कि अगर वो अपने फादर से पूछेगा तो ही न्यू वट द आंसर वुड बी, कि उसको मालूम था कि आंसर क्या होने वाला. ऑब्वियसली नो, ही वुड हैव टू स्टे अंटिल ही हैड टेकन हिज डिप्लोमा, और उसे वहाँ तब तक रहना पड़ेगा जब तक वो अपना डिप्लोमा नहीं ले लेता. गोइंग बैक टू हिज लॉजिंग्स डिड नॉट चीयर हिम अप. हिज फादर हैड सो लिटिल मनी टू स्पेयर दैट एल्बर्ट हैड बीन फाउंड अ रूम इन वन ऑफ द पुअरेस्ट क्वार्टर्स ऑफ म्यूनिख. म्यूनिख ये जो है एक प्लेस है, जगह का नाम है, अ सिटी इन जर्मनी, ठीक है. तो अब उसके फादर के पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं थे कि वो जो है मींस कोई क्वार्टर ले सके या कोई मींस कोई बहुत बुरा सा क्वार्टर भी जो है उस जगह पर ले सके, क्योंकि वो सिर्फ यही अफोर्ड कर सकते थे कि वो उसको अच्छे स्कूल में पढ़ा सकते थे. He did not mind the bad food and lack of comfort or even the dirt and the squalor. अब वो ये सब चीज़ें माइंड नहीं करता था कि जो उसको इस बैड प्लेस पर रहना पड़ रहा है या जो है ख़राब खाना है और lack of comforts हैं वहाँ पर, means जितनी भी comfortable life वो जीना चाहता था वो वैसी नहीं थी, वो उसको भी ज़्यादा माइंड नहीं कर रहा था. But he hated the atmosphere of slum violence. अब सबसे ज़्यादा उसको वहाँ पर क्या परेशान करता था, वहाँ का एटमॉस्फेयर ऑफ वायलेंस, ठीक है. स्लम होता है और डर्टी ड्वेलिंग प्लेस, ओके. हिज लैंड लेडी बीट हर चिल्ड्रन रेगुलरली एंड एवरी सैटरडे हर हस्बैंड केम ड्रंक एंड बीट हर. उसको वहाँ सबसे ज़्यादा नफ़रत किस चीज़ से थी कि जो उसकी लैंड लेडी थी ना वो हमेशा रेगुलरली अपने बच्चों को मारती थी और हर सैटरडे उसके हस्बैंड जो है वो आते थे पीकर और ड्रिंक करके और उस लेडी की पिटाई करते थे. बट एट लीस्ट यू हैव अ रूम ऑफ योर ओन विच इज़ मोर देन आई कैन से, सेड यूरी व्हेन ही कॉल्ड अराउंड इन द इवनिंग. अब यूरी यहाँ पर जो है एल्बर्ट आइंस्टाइन का फ्रेंड है, ओके. ही इज़ अ बॉय, ही वाज अ बॉय, और यहाँ पर लेकिन वो उसको जब क्योंकि ये दोनों आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं तो यूरी कहता है कि एटलीस्ट तुम्हारे पास अपना रूम है कहने के लिए. मे बी जो यूरी है वो शायद हॉस्टल में रहता है इसीलिए वो इसको जो है ऐसी बात कर रहा है. At least you live among civilized human beings, even if they are all poor students, said Albert. लेकिन रिप्लाई में एल्बर्ट क्या कहते हैं उसको
कि ठीक है मेरे पास रूम है, लेकिन तुम जो हो ज़्यादा लकी हो और तुम जो है सिविलाइज्ड ह्यूमन बीइंग्स के बीच में रहते हो. मींस इवन इफ़ दे आर ऑल पुअर स्टूडेंट्स, और शायद वो पुअर भी हैं लेकिन वो सिविलाइज्ड हैं. तो हॉस्टल में ही ऐसा हो सकता है कि अगर वो स्टूडेंट्स के साथ रह रहा है तो दे आर नॉट ऑल सिविलाइज्ड. अब यूरी क्या कहता है कि वो इतने भी सिविलाइज्ड नहीं हैं. डिड यू नॉट हियर दैट वन ऑफ देम वॉज किल्ड लास्ट वीक इन अ ड्यूल? क्या तुमने ऐसा नहीं सुना कि उनमें से एक जो है वो किसी झगड़े में जो है वो मारा गया? एंड वट हैपन्स टू द वन हु किल्ड हिम? और उसके साथ क्या हुआ जिसने उसे मारा था? यहाँ पर एल्बर्ट जो है उसे पूछते हैं. नथिंग ऑफ कोर्स, ही इज इवन प्राउड ऑफ इट. ओके, कि उसको जो है उसके साथ कुछ नहीं हुआ, बल्कि उस जो वो किलर है इवन वो प्राउड करता है अपने ऊपर कि उसने ये काम किया. His only worry is that the authorities have told him not to fight any more duels. वो कहता है कि जो अथॉरिटी है बस उसको सिर्फ इसी बात की चिंता है कि जो अथॉरिटी है उसको ये कहेगी कि वो और ज़्यादा लड़ाइयाँ नहीं करेगा. He is upset about this because he hasn't a single scar on his face to wear for the rest of his life as a badge of honor. अब वो इस बात से भी नाराज़ है जो किलर है, अपसेट है, ठीक है. वो किस लिए कि उस लड़ाई में एक सिंगल स्कार भी उसके चेहरे पर, यानी कि जो लड़ाई का जो निशान होता है कई बार कट वट का जो निशान लग जाता है वो उसके चेहरे पर नहीं है, और वो रेस्ट ऑफ हिज लाइफ और अपनी पूरी जो लाइफ है वो इस ऑनर के साथ रहना चाहता था. इस फेस पर जो स्कार होता है उस ऑनर के साथ कि हाँ ये झगड़े में मेरे फेस पर आ गया है. Exclaimed Albert. And these are the students, और इनको student कहेंगे जो इतने cruel और wild हैं. Well, you will be a student one day, said Yuri, कि तुम भी एक दिन student कहलाओगे. I doubt it, said Albert gloomily. अब वो दुख से कहता है sadly कि मुझे doubt है कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि he was not very good at studies. I will ever pass the exams for the school diploma. Okay, तो कि I don't think I'll ever pass the exams for the school diploma. मुझे नहीं लगता कि कभी मैं school diploma के लिए जो है exams clear कर पाऊँगा. क्यों? क्योंकि उसको चीज़ें जो है वो learn नहीं होती थी. He told his cousin Elsa the same next time she came to Munich. अब वो अपनी cousin को बताता है Elsa को. Normally she lived in Berlin where her father had a business. और जो है वो बर्लिन में रहती थी, लेकिन अभी जो है वो कहाँ आई हुई है? म्यूनिच में आई हुई है इनके पास रहने के लिए. आई एम श्योर यू कुड लर्न इनफ टू पास द एग्ज़ाम्स एल्बर्ट इफ़ यू ट्राइड. लेकिन अगर तुम कोशिश करोगे तो तुम इतना तो लर्न कर ही लोगे कि तुम एग्ज़ाम्स पास कर पाओ. शी सेड आई नो लॉट्स ऑफ बॉयज़ हु आर मच मोर स्टूपिड देन यू आर. मैं बहुत सारे लड़कों को जानती हूँ जो तुमसे ज़्यादा स्टूपिड हैं, मीन्स तुमसे ज़्यादा नालायक हैं. ओके, सो हु गेट थ्रू दिस से यू डोंट हैव टू नो एनीथिंग, यू डोंट हैव टू अंडरस्टैंड वट यू आर टॉट, जस्ट बी एबल टू रिपीट इट इन द एग्ज़ाम्स. कि ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जानने की और ज़्यादा समझने की भी ज़रूरत नहीं है कि जो तुम्हें पढ़ाया जा रहा है, सिर्फ तुम्हें उसे रिपीट करना है एग्ज़ाम्स में जो भी तुम्हें पढ़ाया जा रहा है. ठीक है, तो तुम्हें लर्न करने की नीड नहीं है, तुम्हें अंडरस्टैंड करने की भी नीड नहीं है. दैट्स द होल ट्रबल. यही तो ट्रबल है कि मैं चीज़ों को रिपीट नहीं कर सकता या उनको क्रैम नहीं कर सकता जब तक वो एल्बर्ट को समझ में नहीं आती. सेड एल्बर्ट आई एम नो गुड एट लर्निंग थिंग्स बाय हार्ट. You don't need to be good at it. तुम्हें ज़्यादा जो है इसमें अच्छा होने की ज़रूरत नहीं है. कौन बोल रहा है ये सब इसको? इसकी जो कज़न है एल्सा. Anyone can learn like a parrot. कोई भी जो है तोते की तरह चीज़ों को रट सकता है. You just don't try. तुमने शायद कभी try नहीं किया. And yet I always see you with a book under your arm. Added Elsa. और मैं हमेशा जो है ना तुम्हें बुक के साथ देखती हूँ. What is the one
यू आर रीडिंग, और ये कौन सी बुक है जो तुम्हारे पास है जो तुम रीड कर रहे हो। अ बुक ऑन जियोलॉजी, जियोलॉजी रॉक रॉक्स एंड थिंग्स, ठीक है। डू यू लर्न दैट, क्या तुमने इसे लर्न कर लिया है। नो वी हैव हार्डली एनी साइंस एट स्कूल, देन वाई आर यू स्टडिंग इट। वो कहता है कि नहीं, हमारे यहाँ पर साइंस नहीं है स्कूल में, मैंने इसे लर्न नहीं किया है, देन वाई आर यू स्टडिंग इट, तो तुम इसे क्यों पढ़ रहे हो। बिकॉज आई लाइक इट, इजंट दैट अ गुड इनफ रीज़न, क्या ये एक रीज़न जो है इनफ नहीं है कि जो है मुझे ये बुक जो है पसंद है। एल्सा सेड, वो आह भरती है। You are right, of course, Albert, she said, but it won't help with your diploma. लेकिन तुम्हें ये डिप्लोमा में हेल्प नहीं करेगी। Apart from books on science, his only comfort was music. And he played his violin regularly until his landlady asked him to stop. अब साइंस में इंटरेस्ट था एल्बर्ट आइंस्टाइन को, और उससे उसके अलावा उसको किस में इंटरेस्ट था, म्यूज़िक में। और वो जो वायलिन है वो रेगुलरली प्ले करता था, बजाता था, और जब तक उसकी लैंड लेडी उसको स्टॉप नहीं कराती थी। दैट वेलिंग गेट्स ऑन माय नर्व्स, शी सेड, कि ये मेरी जो है नसों में बजती है। कई बार होता है ना कि हम लोग शोर करते हैं तो इवन हमारे पेरेंट्स भी हमें बोलते हैं कि प्लीज़ स्टॉप, आवाज़ नहीं करो। देयर इज़ इनफ नॉइस इन दिस हाउस विद ऑल द किड्स हाउलिंग, वो कहते हैं कि यहाँ ऑलरेडी बहुत शोर है इस घर के अंदर, ये जितने भी जो बच्चे हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर क्या करते हैं, हाउलिंग, ठीक है, शोर करते रहते हैं। हाउलिंग मीन्स क्राइंग, चिल्लाते रहते हैं। एल्बर्ट वॉज टेम्पटेड टू पॉइंट आउट दैट मोस्ट ऑफ द टाइम इट वॉज शी हु मेड देम हाउल। अब यहाँ पर जो है ना, वो उसको बताना चाहता था कि बहुत सारा टाइम ना, बहुत बार जो है वो लेडी खुद उन बच्चों को रुलाती है। बट ही डिसाइडेड इट वॉज बेटर टू से नथिंग, लेकिन अब क्योंकि वो लेडी शॉर्ट टेम्पर्ड थी, तो एल्बर्ट ने क्या डिसाइड किया कि वो कुछ भी नहीं कहेगा। आई मस्ट गेट अवे फ्रॉम हियर, ही टोल्ड यूरी। आफ्टर सिक्स मंथ्स अलोन इन म्यूनिच, इट इज़ अब्सर्ड दैट आई शुड गो ऑन लाइक दिस। In the end, it will turn out I have been wasting my father's money and everyone's time. It will be better for all if I stop now. अब वो कहते हैं कि हाँ, अब 6 महीने के बाद जो है वो इस म्यूनिक से जाना चाहता है। वो कहते हैं कि बहुत ही अजीब होगा कि I should go on like this, कि अगर मुझे ऐसे जाना चाहिए। वो कहते हैं कि इन द एंड मैंने अपने फादर का जो है बहुत ही पैसा वेस्ट कर रहा हूँ, और सबका टाइम भी मैं वेस्ट कर रहा हूँ, और यही बेटर होगा कि अगर मैं अब यहीं पर ही स्टॉप कर दूँ। एंड देन व्हाट विल यू डू, यूरी आस्क्ड, और यूरी पूछती है कि फिर तुम क्या करोगे। आई डोंट नो, इफ़ आई गो टू मिलान आई एम अफ्रेड माई फादर विल सेंड मी बैक अनलेस। His eyes gleamed with a sudden idea. Yuri, do you know any friendly doctors? अब कहते हैं कि अब क्योंकि वो sad था, तो बोलते हैं कि पता नहीं, शायद मेरे जो father हैं, मुझे, मैं डरता हूँ कि वो मुझे मिलान में भेज देंगे। मिलान भी एक place है, city name है, भेज देंगे। और जैसे ही वो ये कह रहा था, तो उसकी जो आँखें ना वो चमकती हैं, सडन उसको एक आइडिया आता है, और वो यूरी से पूछता है कि डू यू नो एनी फ्रेंडली डॉक्टर्स, क्या तुम डॉक्टर्स को जानते हो। आई नो अ लॉट ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स, मैं बहुत सारे मेडिकल स्टूडेंट्स को जानती हूँ, एंड सम ऑफ देम आर फ्रेंडली, उनमें से बहुत सारे जो हैं वो फ्रेंडली भी हैं, सेड यूरी। डॉक्टर, नो आई हैव नेवर हैड इनफ मनी टू गो टू वन, वाई। तो कहते कि डॉक्टर तो मैं नहीं जानती, और मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि मैं जो है उनके पास जाऊं। वाई, लेकिन क्यों, तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो। सपोज़, सेड एल्बर्ट, और एल्बर्ट कहता है कि सपोज़ करो दैट आई हैड अ नर्वस ब्रेकडाउन,
Suppose a doctor would say, it's bad for me to go to school and I need to get right away from it. वो कहते हैं कि suppose करो कि एक doctor अगर ये कहे कि ये मेरे लिए बुरा है school जाना और मुझे school से जो है दूर रहना चाहिए, तो क्या? I can't imagine a doctor saying that, said Yuri. वो कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि कोई doctor जो है, मैं imagine भी नहीं कर सकता कि कोई doctor ऐसा कहेगा. I must try, said Albert. वो कहते हैं कि मुझे ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए. To find a doctor who specializes in nerves. कि एक डॉक्टर जो कि नर्व्स के लिए स्पेशलाइज हो, यानी कि जो मेंटल प्रॉब्लम्स को लेकर जो है वो स्पेशलाइज हो. There are plenty of them, Yuri told him. He hesitated for a moment, और वो थोड़े देर के लिए हेजिटेट करता है, एंड देन एडेड rather reluctantly, I'll ask some of the students if they know one, if you like. वो कहते हैं कि मैं जो है कुछ स्टूडेंट से पूछ सकता हूँ, क्योंकि वो मेडिकल स्टूडेंट्स को जानता था, तो हो सकता है कि अगर तुम चाहो तो मैं ऐसा कर सकता हूँ. विल यू, क्या तुम करोगे? ओ थैंक्स क्यू यूरी, एल्बर्ट्स आइज वॉर शाइनिंग, और एल्बर्ट की आंखें चमचमाती हैं और कहते हैं कि क्या तुम सच में ऐसा करोगे? वेट अ मोमेंट, आई हैवेंट फाउंड वन येट. ओ बट यू विल, एंड इफ आई डू आई डोंट नो इफ ही विल बी विलिंग टू हेल्प यू. वो कहते हैं कि मैं ऐसा जो है, वेट अ मोमेंट, कि मैं ऐसा नहीं ढूंढ सकता, बट वो कहते हैं कि नहीं तुम ढूंढोगे. वो कहते हैं कि ठीक है, इफ़ आई डू, अगर मैं ऐसा करता भी हूँ, आई डोंट नो, लेकिन मुझे नहीं पता कि वो विलिंग भी होंगे या नहीं होंगे हमारी हेल्प करने के लिए. ही विल, वो ज़रूर हेल्प करेंगे, डिक्लेयर्ड एल्बर्ट. आई एम गोइंग टू हैव अ रियल नर्वस ब्रेक डाउन टू मेक इट ईजियर फॉर हिम, ही लाफ्ड मियरली. वो कहता है कि ये सब करते करते ना मुझे लगता था कि मुझे ही नर्वस ब्रेकडाउन आ जाएगा. आई हैव नेवर सीन यू लुकिंग लेस नर्वस, मार्क्ड यूरी. वो कहता है कि मैंने कभी भी तुम्हें जो है वो कभी भी कम नर्वस नहीं देखा है. सर्टनली ही हैड लॉस्ट हिज हाई स्पिरिट्स व्हेन यूरी सॉ हिम नेक्स्ट. आई कांट स्टैंड इट एनी लॉन्गर, ही सेड. I really shall have a nervous breakdown that will satisfy any doctor. वो कहते हैं कि मुझे जो है ना सच में nervous breakdown आ जाएगा, और ये किसी भी डॉक्टर को satisfy कर सकता है ये declare करने के लिए कि हाँ तुम्हें nervous breakdown है. Keep it up then, said Yuri. तो फिर ऐसे ही रखो कि तुम नर्वस ही रहो और तुम परेशान ही रहो. आई हैव फाउंड अ डॉक्टर फॉर यू, और मैं तुम्हारे लिए जो है एक डॉक्टर ढूंढ देता हूँ. यू हैव, तुम्हें ऐसा करना होगा. एल्बर्ट्स फेस लिट अप, और उसका एल्बर्ट का जो चेहरा है ना वो ये कहते हुए चमक जाता है. ओ गुड, व्हेन कैन आई सी हिम, मैं उसे कब मिल सकता हूँ. सो दिस इज़ द फर्स्ट पार्ट ऑफ आवर चैप्टर. And next part we will do in our next video. Thank you so much.